Welcome back. Let's now turn our attention to the state of Madhya Pradesh, where the state faces the charge of suppressing COVID death data specifically in Bhopal. Times Network accessed official death figures between the 22nd of April and the 27th of April, and this shows that there is a massive discrepancy amidst the comparing the official data and the other data from the crematoriums. In fact, official daily death data for Bhopal is between 5 to 10 deaths, and as per cremations, daily death figures in Bhopal have been at least 100. औसतन यहां 10 12 15 कोरोना मृतक दे आती थी, लेकिन 14 अप्रैल के बाद इनकी तादाद प्रतिदिन 50 कभी 65 कभी 80 कभी 94 कभी 98 और 24 अप्रैल को ये कोरोना मृतक दे 100 को क्रॉस कर गई। Now, Congress is alleging that the government is fudging the death toll because it wants to avoid the 50 lakh rupees compensation. Meanwhile, the state government has refuted the charges and said the difference in official data has arisen because the people cremated might not have been in the COVID patients list. नहीं देखिए ऐसा है छुपाने से सरकार को कोई उसमें फायदा नहीं है क्या इससे अगर कोई भी वो नहीं है जितने भी लोग संक्रमित होके आ रहे हैं और उनमें से अगर जिनकी भी डेथ होती है उनका पूरा परीक्षण करने के बाद बाकायदा उसका बुलेटिन जारी होता है। लेकिन अब रही बात शमशान घाट पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पॉजिटिव लिस्ट में नहीं रहते हैं, लेकिन वो मान लो एक हम ये कहें कि सस्पेक्टेड केस हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है तो उनका भी दाह संस्कार हो रहा है। इनके नियमावली के तहत मध्य प्रदेश के 95% से अधिक फ्रंटलाइन वर्कर इस योजना का लाभ नहीं ले पा रहे हैं। ऐसे कई डॉक्टर्स, कई नर्स, कई शिक्षक, कई पत्रकार, कई संविदा कर्मचारी ऐसे हैं मध्य प्रदेश के अंदर जिनको फ्रंटलाइन वर्कर तो माना गया लेकिन उनकी कोरोना से मृत्यु होने के बाद फ्रंटलाइन वर्कर नहीं माना जा रहा है। Govind is joining us for more details here. Govind, obviously, this is not any kind of a small discrepancy. This is a massive discrepancy, almost 10 times to what the official data is, what the crematoriums are reporting here. What have you picked up and what kind of reactions are coming in right now? Exactly. When we go through the claim of Congress party, they are blaming to the government that government is definitely trying to hide the death figure of COVID-19. And here, when we just match that government release with the record we collected from various crematoriums and graveyards across Bhopal, we find there is a huge difference and discrepancy in the numbers of COVID deaths. And even yesterday, not even half dozen numbers have been mentioned due to COVID death in that daily release or bulletin. But here we find the reality collecting the data from various crematorium more than 100 due to COVID-19. So this is what we can understand. And one of the instances is being put forward by Congress party that Dr. Deepak, who was died of corona, and his the condolence was also expressed by himself, CM of Madhya Pradesh. Even after that, he is not included in the frontline workers. If he has been included, he could have been included in that, then definitely the 50 lakh rupees would have to be given by the government, and that is why government is hiding the death figures from corona. That is the allegation of Congress party. So this is what he can understand, that a huge discrepancy in the numbers of COVID deaths which are in government record and the numbers which are in collected from the various crematoriums and graveyards. So this is the ground report, but it's definitely so unfortunate and quite surprising that why it's just happening right here in Madhya Pradesh. Right. Yes, absolutely, Govind. Thank you for getting us those details. In fact, I want to take across the points that you've mentioned here. We've got Durgesh Keshwanand of the BJP joining us on the phone line. Durgesh ji, humse baat karne ke liye bahut dhanyawad. Aap hame bata sakte hain ki itna bada jo discrepancy hai, jo official death data hai, aur jo crematoriums mein log, cremate hone leke aa rahe hain families, usme itni badi discrepancy kaise hai? देखिए मैम, मेरा सीधा साधा ऐसा मानना है कि जो डेथ जो शमशान घाट में जो दिखता है और जो
कोरोना डेथ को आप बोलें, सरकार की ऐसी कहीं कोई मंशा नहीं है कि किसी भी डेथ को छुपाई जाए। भोपाल एक बहुत बड़ा शहर है, आसपास से गांव भी आते हैं, सब चीजें आती हैं। जो कोविड से अगर डेथ होती है तो वो एक ही की जाती है। और हॉस्पिटल्स में, चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हो चाहे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हो, कहीं पे भी अगर कोई डेथ होती है तो वो वैसे प्रक्रिया के माध्यम से डीन के पास जाती है, डीन से सीएमएचओ के, सीएमएचओ के बाद आती है एसडीएम जो हमारा नोडल अधिकारी है, उसके बाद ये हर चीज जारी होती है। सरकार की कहीं कोई मंशा नहीं है किसी भी चीज को। और हमारे जो साथी अभी गोविंद गुर्जर जी वरिष्ठ पत्रकार साथी जो बता रहे थे कि कांग्रेस ब्लेम कर रही है और आरोप लगा रही है, तो कांग्रेस का काम सिर्फ आरोप लगाना है। जब मध्य प्रदेश में इनकी सरकार थी, जब ये लोग लाइट उपलब्ध नहीं करा पाते थे तो ये चमकादड़ों पे आरोप लगा देते थे। और अनेकों बार देखा हमने कांग्रेस जब भी आरोप लगाती उस चीज को प्रूफ नहीं कर पाती किसी चीज को। तो मुझे लगता है कि उनके उनकी उनकी सिर्फ बातें करना है। आज आज कांग्रेस के बड़े नेता जो इस समय पब्लिक के साथ जो दुख की घड़ी है उसमें खड़ा होना चाहिए था उनको, पर मुझे लगता है कहीं भी कोई कांग्रेस का नेता इनके जनता के साथ नहीं है। सिर्फ ट्विटर और फेसबुक को उन्होंने दुनिया मान ली और उस पर वो काम। दुर्गेश जी ये आरोप की बात हम नहीं कर रहे हैं, ये आरोप की बात नहीं हम नहीं कर रहे हैं। हमारे साथ के मिश्रा कांग्रेस के भी जुड़ रहे हैं। के मिश्रा, आपका क्या कहना है आरोप की बात? अगर जैसे कि दुर्गेश जी बता रहे हैं, द फैक्ट इज के बहुत बड़ी डिस्क्रेपेंसी है जो शमशान घाट में क्रिमेशन हो रहे हैं और जो ऑफिशियल डेथ का डेटा है। देखिएगा मेरे मित्र दुर्गेश जी, सत्ता का बचाव निश्चित तौर पर करेंगे और उनका संवैधानिक और नैतिक अधिकार भी है कि सत्ता का बचाव करें, मगर मध्य प्रदेश में जो हालात हैं वो सीधी तरह यमराज को सौंप दिए गए हैं। यदि सारे मध्य प्रदेश के जितने भी जिलों में विभिन्न शमशान हैं उनके आंकड़ों का ही अध्ययन कर लिया जाए तो 20% मौतें सामान्य है, बाकी 80% मौतें सिर्फ और सिर्फ कोरोना डिटेक्ट होने के बाद हो रही हैं। और एवरेज 5,000 मौत रोज प्रतिदिन कोविड को लेकर हो रही हैं। सरकार चूंकि इसलिए सरकार को नहीं दिख रहा है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने बंगले को किला बना लिया है, सुरक्षित किला, वो उस किले से बाहर निकल नहीं रहे हैं। दूसरे मंत्री सिर्फ एक दो मीडिया वालों को बुलाकर अपनी चर्चाएं मीडिया के माध्यम से कहकर अपनी बात और सरकार का पक्ष रख देते हैं। जनता के आंसू पोंछने वाला कोई भी व्यक्ति जो सरकार से संदर्भित है वो दिखाई नहीं दे रहा है। हमारे मित्र दुर्गेश जी कह रहे हैं कांग्रेस को हमारे साथ खड़े होना चाहिए, हम खड़े रहने को तैयार हैं, मगर खड़े किसके साथ हूँ? मुख्यमंत्री सहित मंत्री दिखे तो सही, स्वास्थ्य मंत्री खुद 2 महीने बाद दर्द दीदार हुए उनके मध्य प्रदेश की जनता को। पिछली दफे जब फर्स्ट वेव थी कोरोना की तो स्वास्थ्य मंत्री बेंगलोर में अपनी कीमत लगाकर बैठे हुए थे। तो जो स्वास्थ्य मंत्री के पते नहीं है, मुख्यमंत्री सड़कों पर रहने की अपेक्षा घरों में कैद हैं, अपनी खुद की सुरक्षा में लगे हैं, तो कांग्रेस किसके साथ खड़ी होगी? ऑल राइट, के मिश्रा जी, दुर्गेश जी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दैट ऑफ कोर्स एट दिस पॉइंट इन टाइम, इरिस्पेक्टिव ऑफ हु इज व्हाट आर द एलिगेशंस और हु इज ब्लेमिंग हु, मींस इरिस्पेक्टिव ऑफ द पॉलिटिक्स, द फैक्ट इज देयर इज अ ह्यूज डिस्क्रेपेंसी अमिडस्ट द डेटा विच द ऑफिशियल डेथ डेटा इज बीइंग रिलीज्ड एंड व्हाट द क्रीमेटोरियम्स आर रिपोर्टिंग, एंड दैट इज समथिंग दैट डेफिनेटली नीड्स टू बी हाईलाइटेड।